आज है हम कटहल के पेड़ के पास। देखो ये कटहल का पेड़ पे कटहल आई हुई है छोटी छोटी, उसके बाद ये बड़ी बड़ी हो जाएगी। देखो ये छुटकी छुटकी आई हुई है, और इसकी खुशबू जब ये फूल होते हैं और इसके बाद जब ये छोटे छोटे कटहल आना शुरू होता है, बहुत बहुत ही अच्छी खुशबू आने शुरू हो जाती है। जब इस कटहल पे बड़े हो जाएंगे ना कटहल, तब हम दोबारा से वीडियो बनाएंगे।